हाय फ्रेंड्स, इंडिया की फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप ड्राई कफ से परेशान हो, सूखी खांसी से आप निजात दिलाने के लिए तरह तरह के प्रयास कर रहे हो, सूखी खांसी आपसे ठीक नहीं हो रही, तो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की ये प्रोडक्ट है जिसका अगर आपने उपयोग किया तो ड्राई कफ का इलाज आसानी से हो सकता है। ड्राई कफ यानी कि एलर्जिक कफ एंटीटसिव है। मेरे हाथ में ये मौजूद रेस्पेयर डीएक्स कफ सिरप। दोस्तों, रेस्पेयर डीएक्स सिरप में डेक्स्ट्रोमेथार्पन है, क्लोरफेनेरामिन मैलेट है। सिर्फ 2 कंटेंट से बना है, मगर रिजल्ट बहुत ही बढ़िया है। गले में खराश है, सूखी खांसी है, बार बार खांस रहे, खांसी ठीक नहीं है, तो लास्ट ऑप्शन ये बनेगा आपका कि आपने रेस्पेयर डीएक्स कफ सिरप इस्तेमाल करना चाहिए। ये आपका जो ऑप्शन है ये सच में बहुत काम आएगा। ये आप अगर आपने सही प्रमाण में लिया, यहाँ पर डोज साफ साफ बताया है कि अगर आप अडल्ट हो, बड़े व्यक्ति है, तो 10 ml आपको 3 या 4 बार लेना है। 6 से 12 साल तक आपको 5 ml 2 या 4 बार लेना है, और 2.5 ml आप छोटे बच्चों को पिला सकती है 3 या 4 बार। तुरंत राहत मिलेगी। पूरी बोतल 100 ml की है, जिसकी कॉस्ट है 92 रुपीज। यूरोकेयर का ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है, जिसका इस्तेमाल आपको करना चाहिए। डॉक्टर की सलाह से उपयोग कीजिए। डिजायर्ड अमाउंट में जितना डोज बोला गया है उतनी ही मात्रा में लें। डोज याद रखने की कोई आवश्यकता नहीं, मैंने जो बताया है यहाँ पर साफ साफ लिखा है, मैंने अलग से कोई बताया नहीं है, मगर आप गौर कीजिए, इसके ऊपर डोज लिखा है, ये समझदारी की बात है। बहुत सारे लोग अगर जेनरिक मेडिसिन से इसे खरीदते हैं तो डोज के बारे में कंफ्यूजन होता है। ये कंफ्यूजन आपका दूर करेगा ये पर लिखा जो है ये बात। रेस्पेयर डीएक्स कफ सिरप रिजल्ट में बेमिसाल ऐसा प्रोडक्ट है, डॉक्टर की सलाह से लेना उचित रहेगा। प्रेगनेंसी में और लैक्टेटिंग वुमन अवश्य डॉक्टर की सलाह से इसका इस्तेमाल करें। जो डस्ट होते हैं, डस्ट के कारण आपका कफ जो होता है, या फिर घर साफ सुफ करते हैं तो उसके कारण जो कफ होता है वो कफ है ड्राई कफ, यानी कि प्रोडक्टिव कफ नहीं है। आपके अंदर चेस्ट के अंदर जो भी कफ है वो कफ बाहर नहीं निकलता, तो उसे कहते हैं ड्राई कफ। जो कफ निकलता है उसे कहते हैं वेट कफ। दोस्तों, रिजल्ट में बेमिसाल ऐसा प्रोडक्ट आप अवश्य खरीद सकते हैं जेनरिक स्टोर से, मेडिकल स्टोर से, या फिर ऑनलाइन। अगर आपको वीडियो होती हुई जानकारी पसंद है तो लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।